एंड्रोलिस और शेर की कहानी। एंड्रोलिस नामक एक व्यक्ति रोम के सम्राट का गुलाम था। एक दिन वह स्वयं पर होने वाले जुल्मों से तंग आकर महल से भाग गया और जंगल में जाकर छुप गया। जंगल में उसका सामना एक शेर से हुआ जो घायल अवस्था में था और बार बार अपना पंजा उठा रहा था। पहले तो एंड्रोलिक्स जरा डरा, लेकिन फिर सहृदयता दिखाते हुए वह शेर के पास गया। शेर के पंजे में कांटा चुभा हुआ था। उसने कांटा निकाला और कुछ दिनों तक घायल शेर की देखभाल की। एंड्रोलिक्स की देखभाल से शेर ठीक हो गया था। आभार में वह एंड्रोलिक्स का हाथ चाटने लगा, फिर चुपचाप अपनी गुफा में चला गया। इधर सम्राट के सैनिक एंड्रोक्लिस को ढूंढ रहे थे। आखिर एक दिन वह पकड़ा गया। उसे सम्राट के सामने पेश किया गया। सम्राट बहुत नाराज था। उसने एंड्रोलिक्स को भूखे शेर के सामने फेंक देने का आदेश दिया। जिस दिन एंड्रोलिक्स शेर के सामने फेंका जाना था, उस दिन एक मैदान में रोम की सारी जनता इकट्ठा हुई। सबके सामने एंड्रोलिक्स को भूखे शेर के पिंजरे में फेंक दिया गया। एंड्रोलिक्स डरा हुआ था। उसे मौत सामने दिख रही थी। वह ईश्वर को याद करने लगा। शेर एंड्रोलिक्स की ओर बढ़ा। एंड्रोलिक्स पसीने पसीने हो गया। शेर एंड्रोलिक्स के पास आया। डर के मारे एंड्रोलिक्स ने अपनी आंखें बंद कर ली। लेकिन यह क्या! एंड्रोलिक्स को मारने के स्थान पर शेर उसका हाथ चाटने लगा। सम्राट हैरान था। सारी जनता हैरान थी और एंड्रोलिक्स भी। अतः एंड्रोलिक्स समझ गया कि वो न हो वो ये वही शेर है जिसकी घायल अवस्था में उसने देखभाल की थी। वह एंड्रोलिक्स को पहचान गया था। वह भी शेर को पुचकारने लगा और उसकी पीठ पर हाथ फेरने लगा। यह देख सम्राट ने सैनिकों को एंड्रोलिक्स को पिंजरे से बाहर निकालने का आदेश दिया। उसने एंड्रोलिक्स से पूछा, तुमने ऐसा क्या किया कि शेर तुम्हें मारने के स्थान पर तुम्हारा हाथ चाटने लगा? एंड्रोलिक्स ने उसे जंगल की घटना सुना दी और बोला, महाराज, जब शेर घायल था तब मैंने कुछ दिनों तक ही इनकी देखभाल की थी। इस उपकार के कारण इसने मुझे नहीं मारा, लेकिन आपकी सेवा तो मैंने बरसों की है। इसके बावजूद आप मेरी जान ले रहे हैं। सम्राट का दिल पसीज गया। उसने एंड्रोलिक्स को आज़ाद कर दिया और शेर को भी जंगल में छुड़वा दिया। यही बात से यही सीख मिलती है कि सबके प्रति सहृदयता का भाव रखो, फिर चाहे वो मनुष्य हो या पशु हो। जो आप पर उपकार करे उसके प्रति सदा कृतज्ञ रहो।